ये हम गाड़ी में बकरे लेके आए थे तो गाड़ी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। इसको मुकम्मल फुल तौर पे अब दोबारा से इसकी सर्विस करेंगे और घर पे करके दिखाएंगे आपको। कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है आपको। बहुत अच्छी वाश होगी इंशाल्लाह, देखिएगा आप, हमारे साथ रहिएगा। हमने सीटें वगैरह से खोल ली हुई है मुकम्मल, तो अब इसको सबसे पहले साफ़ करते हैं। आप बाद में दूसरे बताएँगे धोना कैसे। इस तरह हम धोएंगे इसको अब, और इसको शैम्पू के साथ अच्छी तरह से वाश करना है। देखें बहुत अच्छी तरह से इसकी सफाई हो रही है। ये हमने इसकी सीटें वगैरह धो दी हैं, इनको हमने उल्टा करके रख दिया। ये खुश्क होंगी इतना, फिर हम इसके अंदर से सफाई करते हैं। बहुत अच्छी तरह सफाई हो रही है, ये चेक करें। ये जी गाड़ी अंदर से वाश कर दी है, चेक करें, बिल्कुल साफ़ हो गई है। फर्श का बिल्कुल साफ़ कर दिया है, बैटरी निकाल के धोई है। अब इसको फिट करने लगे हैं हम। Yang